हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं टेक मास्टर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम गेमिंग पीसी बिल्ड करेंगे 45 से 50 हज़ार के रेंज में। दोस्तों, इस पीसी पर आप सभी गेम खेल सकते हैं, सभी ट्रिपल ए टाइटल भी खेल सकते हैं, वो भी 1080p में हाई और अल्ट्रा सेटिंग में 50 से 60 FPS तक। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आप हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस बिल्ड में जो भी कंपोनेंट यूज हुए हैं उन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं। और दोस्तों, उसके अलावा भी जो भी बेटर ऑप्शन है उनके भी लिंक आपको नीचे दिए गए हैं, तो आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं। दोस्तों, सीपीयू में हमने चूज किया है AMD Ryzen 5 1400 जो कि 4 कोर 8 थ्रेड के साथ आता है। और मदरबोर्ड में हमने ASRock का मदरबोर्ड लिया है, लेकिन दोस्तों अगर आप चाहें तो MSI का भी मदरबोर्ड ले सकते हैं, उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों चलिए जल्दी से सीपीयू को मदरबोर्ड में लगाते हैं। तो आप उस वाइट निशान को देख सकते हैं जो कि आपको प्रोसेसर में दिख रहा है, वैसा ही निशान आपको कोने पर देखिए मदरबोर्ड में दिख जाएगा। उससे आपको मिलाकर लगा देना है और उसके बाद इस लीवर को नीचे ले जाकर फंसा देना है। दोस्तों, इस बिल्ड में हमने ASRock का मदरबोर्ड यूज किया है, लेकिन अगर आप चाहें तो ASUS और MSI का भी मदरबोर्ड यूज कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, Ryzen प्रोसेसर के साथ आपको एक कूलर देखने को मिलता है जो कि बहुत ही बढ़िया कूलर है। और दोस्तों, कूलर लगाने से पहले हम चलिए थर्मल पेस्ट लगा लेते हैं। दोस्तों, इसके भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप वहां से जाकर ले सकते हैं थर्मल पेस्ट को। दोस्तों, वैसे तो थर्मल पेस्ट का लगाने का तरीका बहुत सारे होते हैं, आप जैसे चाहें वैसे लगा सकते हैं, लेकिन दोस्तों ज़्यादा बेटर अगर आप ऐसे लगाएं, प्रोसेसर को पूरी तरीके से थर्मल पेस्ट से कवर कर लें, किसी भी चीज़ से आप उसे बढ़िया से पूरी तरीके से कवर कर दें तो ज़्यादा बेटर रहता है। दोस्तों, थर्मल पेस्ट को लगाने के बाद अब आप कूलर को लगा सकते हैं। उसको लगाने के लिए आपको अपने मदरबोर्ड से 2 माउंट निकालने पड़ेंगे, स्क्रू ड्राइवर से खोलकर बहुत ही सावधानी से निकाल लीजिए। उसके बाद आप कूलर को लगा सकते हैं। और दोस्तों, कूलर का जो वायर है उसे फैन कनेक्टर के पास ही रखिए। उसके बाद कूलर को सावधानी से आराम से रखकर उसके स्क्रू को 1 बाय 1 एक एक करके आप कस लीजिए। और दोस्तों, ये काम बहुत ही सावधानी के साथ कीजिए ताकि आपके मदरबोर्ड को कोई नुकसान ना पहुंचे। उसके बाद कूलर का जो वायर है उसे CPU फैन हेडर से कनेक्ट कीजिए। और दोस्तों, ये काम बिल्कुल आसान है, आपको वहाँ पर दिख जाएगा CPU फैन, आप उसमें कूलर का वायर कनेक्ट कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों चलिए हम रैम को लगाते हैं। दोस्तों, ये मदरबोर्ड डुअल चैनल रैम को सपोर्ट करता है, इसलिए आपको फर्स्ट और थर्ड स्लॉट का लॉक ओपन कीजिए और उसके बाद आप रैम को लगा सकते हैं फर्स्ट और थर्ड स्लॉट में। रैम को लगाने के लिए आप रैम का स्लॉट का लॉक ओपन कीजिए और उसके बाद उस पर रख कर आप हल्की सी प्रेस कीजिए। उसके बाद आता है IO शील्ड, उसको आप निकाल लीजिए और निकालने के बाद आपको 3 सर्कल देखने को मिलता है, उसे आप नीचे की तरफ रखिए और उसके बाद बहुत ही सावधानी के साथ लगा दीजिए, क्योंकि ये बहुत हार्ड होता है, इससे आपके हाथ भी कट सकते हैं। IO शील्ड को बहुत ही अच्छे तरीके से लगाइए और उसमें एकदम बढ़िया से उसे फिक्स कर दीजिए। और फिक्स करने के बाद दोस्तों, आपको इस कंप्यूटर केस में मिलते हैं कुछ स्क्रू, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। और इस स्क्रू को आप कंप्यूटर केस में बहुत ही सावधानी के साथ कस दीजिए और कस देने के बाद उसके बाद आप मदरबोर्ड को लगा सकते हैं। मदरबोर्ड को लगाते समय आप बहुत ही सावधानी बरतिए दोस्तों, और मदरबोर्ड को एकदम IO शील्ड के सामने आप उसको फिक्स कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों, सभी स्क्रू को बहुत ही अच्छी तरीके से कस लीजिए और उस पर ज़्यादा जोर देकर मत कसिए। उसके बाद दोस्तों, आपको कुछ और स्क्रू देखने को मिलेंगे पावर सप्लाई को लगाने के लिए। तो चलिए अब हम पावर सप्लाई को लगाते हैं। पावर सप्लाई लगाना बिल्कुल एकदम आसान है, आप लगा सकते हैं, बस आपको वहां पर रख कर और उसके बाद स्क्रू ड्राइवर से कस देना है। उसके बाद दोस्तों, आपको कुछ और स्क्रू मिलेंगे अपने हार्ड डिस्क को लगाने के लिए। तो हार्ड डिस्क को बस आपको यहाँ से ऊपर की तरफ स्लाइड करना है और स्लाइड करने के बाद एक एक करके आपको कस लेना है स्क्रू ड्राइवर से। और दोस्तों, SSD लगाना चाहते हैं तो इस कैबिनेट में पीछे की तरफ लगा सकते हैं, या अगर आप दूसरा कैबिनेट लेंगे तो उनके लिए अलग जगह दिया रहता है। उसके बाद दोस्तों चलिए अब हम SATA पावर केबल को लगाते हैं अपने हार्ड डिस्क में। तो ये लगाना बिल्कुल बहुत ही आसान है दोस्तों, बस आपको जिसमें लग जाए उसमें आपको लगा देना है। उसके बाद SATA केबल को एक एंड आपको एक तरफ आपको हार्ड डिस्क में लगाना है और दूसरे तरफ आपको मदरबोर्ड में लगाना है। वहाँ पर लिखा रहेगा SATA पोर्ट, मदरबोर्ड में आप वहाँ पर माउंट कर दोस्तों, जैसे आपने हार्ड डिस्क को लगाया है बस वैसे ही आपको SSD को भी लगा देना है। सारे केबल को वैसे ही कनेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों अब हम चलिए कंप्यूटर केस की
केबल को कनेक्ट करते हैं, पावर बटन, रीसेट स्विच। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम लगाते हैं रीसेट स्विच। उसके बाद दोस्तों आप स्क्रीन के साइड में आपको एक फोटो दिखेगा, वैसे ही आपको लगाना है। उसके बाद दोस्तों आपको लगाना है HHD LED, यानी आप स्क्रीन के साइड में आप देख सकते हैं, फोटो में आपको दिख रहा होगा। और दोस्तों उसके बाद आपको लगाना है पावर LED, आपको बस देख लेना है प्लस और माइनस, उसके बाद लगा देना है। उसके बाद दोस्तों आपको लगाना है पावर स्विच। उसके बाद दोस्तों चलिए अब हम लगाते हैं USB 3.0 पोर्ट को। ये आपको मिल जाएगा रैम के ठीक ऊपर और आप उसे बहुत ही आसानी के साथ लगा सकते हैं और ये बहुत ही सिंपल है। उसके बाद दोस्तों अब हम चलिए लगाते हैं HD ऑडियो और आप देख सकते हैं रेड कलर का एक डॉट निशान आएगा, आप वहां पर इसे कनेक्ट कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों USB 2.0 को कनेक्ट करते हैं और इसमें भी आप रेड कलर का निशान देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अब आपको मेन चीज़ लगानी है जो कि है CPU का 24 पिन सॉकेट। और दोस्तों ये वही कनेक्टर है जो आपके मदरबोर्ड को पावर देगा और आप रेड डॉट को देखकर इसे लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको 8 पिन सॉकेट देखने को मिलता है, इसमें भी आपको रेड डॉट देखने को मिल जाएगा, आप उसे लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अब बारी आती है केबल मैनेजमेंट की। तो चलिए अब हम जल्दी से केबल मैनेजमेंट कर लेते हैं। और दोस्तों ये आप भी कर सकते हैं, बिल्कुल आसान है। बस आपको तार को सावधानी से निकालना है और उसे अच्छी तरीके से साफ कर देना है। उसके बाद दोस्तों चलिए अब हम ग्राफिक्स कार्ड को लगाते हैं। तो सबसे पहले इस ढक्कन को खोलना है और आप अपने हिसाब से 2 या 3 ढक्कन को खोल सकते हैं। वैसे मिनिमम 2 खोलते हैं, लेकिन आपके ग्राफिक कार्ड को एडजस्ट करने में जितने खोलने पड़े उतने आप खोल लीजिए और उसके बाद इस ढक्कन को फिर से कस दीजिए और कसने के बाद आप PCI स्लॉट को कस दीजिए। और दोस्तों इस ग्राफिक कार्ड की बात करें तो दोस्तों ये ग्राफिक कार्ड आता है AMD की तरफ से RX 560। और दोस्तों अगर आप चाहें तो आप इसमें GTX 1050 Ti भी लगा सकते हैं। दोनों का परफॉर्मेंस आपको लगभग सेम ही मिलेगा, लेकिन दोस्तों अगर आप GTX 1050 Ti लगाएंगे तो आपको 5 to 10% आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल सकता है। और दोस्तों इस PC बिल्ड के नेक्स्ट वीडियो में हम इसमें इंस्टॉल करेंगे विंडो 10 और इसके सारे ड्राइवर को भी इंस्टॉल करके आपको बताएंगे कि कैसे बेटर तरीके से ड्राइवर को इंस्टॉल किया जाता है। और दोस्तों इन सारे कंपोनेंट के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिए गए हैं और साथ ही साथ उनको बेस्ट ऑप्शन क्या क्या हैं उनके भी लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे, तो आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो ज़रूर कमेंट करें। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।